सो ये मेरे पास यहाँ पर रेडड्रैगन का कीबोर्ड और मैं इसको लगभग यहाँ पर करीब 9 या 10 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पर इसको यूज़ करते हुए यहाँ पर इसकी जो लाइट्स हैं वो बार बार फूक जाती हैं। मैंने यहाँ पर एक लाइट फूकी थी, फिर 2 लाइट यहाँ पर इसकी चली गई थी, बुझ गई थी पूरी। मैंने सर्विस सेंटर को दिया तो यहाँ पर एक तो सर्विस सेंटर नहीं है, सबसे बड़ी दिक्कत ये है इसकी कंपनी की रेडड्रैगन की। इसको आपको मुंबई भेजना पड़ेगा हर बार, और मुंबई जाने का चार्ज यहाँ से लगा था मेरा कम से कम 400 रुपये। सो मैंने यहाँ पर चलो भेज दिया, वहाँ पर ठीक होके भी आ गया 2-4 दिन में। फिर जैसे ही आया फिर एक लाइट फूक गई उसकी, और फिर मतलब मैंने उनसे कहा कि आप इसको रिपेयर कर दीजिए या फिर इसको रिप्लेस कर दीजिए। और मैंने दोबारा भेज दिया कि मैंने फिर उनसे रिक्वेस्ट करी कि आप इसे रिप्लेस कर दीजिए, क्योंकि जो इसका आने वाला टाइम है उसमें और भी लाइट यहाँ पर फूक सकती हैं और जा सकती हैं और बाद में टाइपिंग में दिक्कत आएगी। तो उन्होंने नहीं माना, उन्होंने फिर से रिपेयर करके दिया और उसकी जो लाइट ने फिर से फूक गई। यहाँ पर एक तो आर चला गया है, एक वी चला गया है और साइड में इसका एरो की चली गई साइड में से। तो यार ये कुछ यहाँ पर क्वालिटी है इसके रेडड्रैगन कीबोर्ड की। अगर आप इसे लेते हैं तो अपने रिस्क पे लीजिए।